A very good morning to all of you. Welcome you all in class 12th economics. So as you already know that we have completed whole syllabus of economics, that is macroeconomics and the Indian economic development. So we have from the previous few classes we have also revised the many of the times the all the chapters of your macro and Indian economic development. Basically the student facing the problem in the numerical questions, we have done ample questions related to income determination and the multiplier as well as national income, and simultaneously we have also discussing the theoretical part of your economics like balance of payment, foreign exchange rate, government budget, AG and AS, income determination, full employment situation, excess demand, deficient demand, circular flow of income, as well as we have discussed the basically the fiscal policy, what is fiscal policy and what are the different instruments of the fiscal policy, in which we have discussed the government revenue, government expenditure. Next one is monetary policy and their instruments, quantitative instruments and the qualitative instruments. Quantitative instruments like bank rate, repo rate, reverse repo rate, open market operation, CRR, SLR, okay. And in the qualitative, we have discussed the margin requirement, moral suasion, selective credit control. So all these we have already discussed in the more and more in the previous classes. And after that, we have started to solve the sample paper as well as the examination paper, which is already came in your CBSE examination. So first of all, we have discussed the we have discussed the CBSE sample paper, which is issued by the CBSE in 2020, October 2020. After that, we have discussed the CBSE examination paper 2020. And after that, we have discussed CBSE examination paper 2019 of Delhi set and all the set of the set 1, set 2, set 3. And from the last two classes, we have started to solve the CBSE examination paper 2019, All India set. Okay, so some question we have already discussed in this. So you know very well from till the 2019, your economics is divided into two, that is macro and the micro. But from the 2020 examination, the microeconomics is shifted in the your class 11 and Indian economic development is shifted into class 12. Okay, so we will discuss only the macro part of your examination paper 2019. Okay, so several questions we have already discussed in the previous classes. So in today's class we are going to start with the first of all some numerical questions, and after that some theoretical part we will also discuss. Okay, so let's get started. Okay, so let's start with the question number 22. We have already discussed define net factor income from abroad, and what is the difference between the net factor income from abroad and the net export. Okay, so net factor income from abroad means it is the difference between the factor income received from abroad minus factor income paid to abroad. And when we talk about the net export, so it is the value of the export minus value of the import of the goods and services. Okay, so in the NFIA we discussed with the basically the national income, because the income it is also generated from abroad, and in the case of net export it is discussed in the domestic income. Okay, so we have already discussed all these. So one question is given here, calculate the value of the rent from the following data. Okay, so you have to calculate the value of rent. आपको यहाँ पे rent calculate करना है. Okay, तो जो 23 questions था वो आपके two parts में divide था. A part आपका वही हो गया NFIA और net export. Second आपका क्या हो गया, ये 6 marks का question है. ठीक है, second part हो गया आपका calculate the value of rent. आपको यहाँ पे रेंट कैलकुलेट करना है. ठीक है, रेंट तो आपके पास क्या क्या इंफॉर्मेशन दी है, पर्टिकुलर्स और अमाउंट, पर्टिकुलर्स और अमाउंट इन करोड़,
तो दिया है सबसे पहला जीडीपी एट एमपी, इट इज 18,000. नेक्स्ट वन इज मिक्स्ड इनकम एमआई, इन शॉर्ट वी कैन राइट इट एज एमआई, इट इज गिवन 7,000. नेक्स्ट वन इज सब्सिडीज, सब्सिडीज इज 250. इंटरेस्ट, इंटरेस्ट इज 800. प्रॉफिट, प्रॉफिट इज 975. कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉई COE, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉई 6,000. कंजप्शन ऑफ फिक्स कैपिटल, कंजप्शन ऑफ फिक्स कैपिटल इज गिवन 1,000. एंड द लास्ट वन इज इनडायरेक्ट टैक्सेस 2,000. आईटी, तो ये आपको क्या है, क्वेश्चंस ऑलरेडी गिवन है, आपको इसका क्या करना है, सॉल्यूशन करना है. ओके, तो हम लोग इसके सॉल्यूशन पे चलते हैं. देखिए, आपको याद होगा कि हम लोग जब कैलकुलेट करते हैं, क्या कैलकुलेट करते हैं, इनकम मेथड से, क्योंकि इनकम मेथड्स में ही रेंट आता है. इनकम मेथड से हम लोग क्या कैलकुलेट करते हैं, एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट. ओके, यहां से इसका सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं. तो एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट इज इक्वल टू क्या होता है आपका, सीओई प्लस ऑपरेटिंग सरप्लस प्लस मिक्स्ड इनकम. बट हमें यहाँ पे रेंट को कैलकुलेट करना है, तो सारी वैल्यूज इज नॉट गिवन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग पहले एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट की वैल्यू ही निकाल देते हैं. ठीक है, तो यहाँ पे आपके पास जीडीपी एमपी दिया है. ठीक है, अब जीडीपी एमपी से नेट निकालना है, तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, डेप्रिसिएशन माइनस करेंगे. ठीक है, डी डी है तो कोई मतलब नहीं है, फिक्स कॉस्ट है तो यहाँ पे क्या होता है, माइनस एन आई टी, नेट इनडायरेक्ट टैक्स को हम लोग माइनस करते हैं. जीडीपी एमपी आपका दिया है 18,000. डेप्रिसिएशन इज कॉम्पनसेशन ऑफ फिक्स कैपिटल इज 1,000. एन आई टी क्या दिया है आपका, इनडायरेक्ट टैक्स इज 2,000. सब्सिडीज इज 7,000. ओके, 2,000 माइनस 7,000. ठीक है, अब इसको कैलकुलेट करना है हमें. सो 18,000 माइनस 1,000, ये आपका कितना हो गया, 5,000. सो 18,000 माइनस 1,000 प्लस 5,000. ओके, वेट अ मिनट, ओके ओके सॉरी, सब्सिडीज आपका 250 दिया है. ओके, ये ना थोड़ा सा, यस, सब्सिडीज इज 250 माइनस 250. ओके, माइनस 250 हम लोग जब करेंगे, माइनस 1,000 माइनस 1,750, ये हो गया आपका 2,750. इसको प्लस करके फिर 18,000 माइनस 2,750 करते हैं, 18,000 2,750 15,250. ठीक है, तो रुपीज 15,250 करोड़ आपका क्या हो गया, एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट आ गया. ठीक है, अब हमें यहाँ पे क्या कैलकुलेट करना है, अगर हमें एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट पता चल गया. ठीक है, अब यहाँ पे क्या करना है, एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट इज इक्वल टू कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉइज सीओई प्लस ऑपरेटिंग सरप्लस प्लस मिक्स्ड इनकम. ये होता है फॉर्मूला जब हम लोग इनकम मेथड से क्या कैलकुलेट करते हैं, नेशनल इनकम कैलकुलेट करते हैं, तो हम लोग एनडीपी एट फैक्टर कॉस्ट को कैलकुलेट करते हैं. ठीक है,
तो यहाँ पे आपका आ गया सी ओ ई, कितना दिया है, कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉई इंटरेस्ट प्रॉफिट सी ओ ई, यस आपका दिया है 6000 कॉम्पनसेशन ऑफ एम्प्लॉय। मिक्स्ड इनकम में क्या क्या कैलकुलेट इंक्लूड होता है, रेंट इंटरेस्ट प्रॉफिट लॉयल्टी, ठीक है। तो आपको इसमें देखना है कि ऑपरेटिंग सरप्लस में हमें रेंट कैलकुलेट करना है, आपके पास क्या दिया है इंटरेस्ट 800 इंटरेस्ट दिया है, प्रॉफिट दिया है 975 और क्या दिया है हो गया आपका ऑपरेटिंग सरप्लस। फिर मिक्स्ड इनकम, मिक्स्ड इनकम इज 7000 और हमने यहां से एनडीपीएड फैक्टर कॉस्ट की वैल्यू कैलकुलेट कर ली है, तो ये हो गया आपका 15250। और यहाँ पे आप लोग एक मिनट, यहाँ पे आप लोग रेंट लिख लो क्योंकि रेंट ही तो हमको कैलकुलेट करना है, प्लस मिक्स्ड इनकम की वैल्यू कितनी दी हुई थी 7000, ओके। तो 15250 इज इक्वल टू, ये हो गया आपका, इसको सम करिए 14775 प्लस रेंट, ठीक है, रेंट की वैल्यू हमें यहाँ पे कैलकुलेट करना है। सो 15250 माइनस 14775 इज इक्वल टू रेंट, इनको माइनस करेंगे तो हम लोग का रेंट की वैल्यू यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगी, ठीक है। तो इसको माइनस करते हैं, सो रेंट इक्वल टू 14775, तो आपका आ गया रुपीज 475 करोड़ रेंट, ये आपका आंसर, ठीक है। 475 आपका क्या आ गया करोड़, आपका वैल्यू किसकी निकल के आ गई, वैल्यू हमारी रेंट की वैल्यू कैलकुलेट हो गई, ठीक है। अब एक ये क्वेश्चन हो गया, देखिए ये क्वेश्चन 3 मार्क्स का था क्योंकि एक क्वेश्चन आपका एनएफआई और नेट एक्सपोर्ट, तो ये अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग मूव करते हैं। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या है नेक्स्ट है, डिस्टिंग्विश, ये 24 है, 24 का जैसे आया था कि स्टेट एनी टू फैक्टर रिस्पॉन्सिबल फॉर इनफ्लो ऑफ द फॉरेन करेंसी, ये हमने लास्ट क्लास में डिस्कस कर लिया था, ठीक है। अभी आज उसके पार्ट बी हमें पढ़ना है, देखते हैं पार्ट बी क्या है इसका। पार्ट बी इसका है स्टेट ऑन विच साइड ऑफ द कैपिटल अकाउंट और द करेंट अकाउंट विल द फॉलोइंग ट्रांजेक्शन बी रिकॉर्डेड एंड वाई। ये कह रहा है कि दो इसमें आइटम दिया हुआ है और बोल रहा है कि ये आइटम्स कहाँ पे रिकॉर्ड होगा, ठीक है। तो पहला है, फर्स्ट वन इज ये 24 क्वेश्चन आपका 6 मार्क्स का है, पार्ट ए हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है, पार्ट बी अब डिस्कस कर रहे हैं, दैट इज कैपिटल अकाउंट और करेंट अकाउंट में बताना है कि किस साइड जाएगा और क्यों जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट है आपका इसका इंटरेस्ट ऑन लोन रिसीव्ड फ्रॉम नेपाल, नेक्स्ट है आपका इंपोर्ट ऑफ मोबाइल फोन्स फ्रॉम चाइना, ठीक है। ये दिया है कि ये जो दोनों आइटम है वो दोनों आइटम किस साइड रिकॉर्ड होगा, ये क्या कैपिटल अकाउंट में रिकॉर्ड होगा या करेंट अकाउंट में रिकॉर्ड होगा, और कैपिटल और करेंट अकाउंट में भी डेबिट साइड में रिकॉर्ड होगा या क्रेडिट साइड में रिकॉर्ड होगा, ठीक है। तो पहला है आपका इंटरेस्ट ऑन लोन रिसीव्ड फ्रॉम नेपाल, आपको याद होगा
कि अगर हम लोग जब भी किस में बात करते हैं, करेंट अकाउंट में बात करते हैं, तो हम क्या लेते हैं कि जो असेट एंड लाइबिलिटीज पे अफेक्ट नहीं करता है, ठीक है। तो इंटरेस्ट जो भी हमें मिल रहा है वो रिकरिंग इन नेचर हो है, तो नेपाल से हमें मिल रहा है तो ये क्या हो रहा है हमारे लिए, रिसीव्ड हो रहा है, तो हमारे लिए क्या हो रहा है, इनकम हो रहा है। जब इनकम हो रहा है तो वो किस साइड रिकॉर्ड हो जाता है, हमारा क्रेडिट साइड में रिकॉर्ड होता है, और किस में ये आइटम रिकॉर्ड होगा, आपका करेंट अकाउंट में रिकॉर्ड होगा, ठीक है। तो देखिए इसमें कह रहा है इट विल बी रिकॉर्डेड इन द क्रेडिट साइड ऑफ द करेंट अकाउंट ऑफ द बीओपी, कि बीओपी के करेंट अकाउंट में क्रेडिट साइड में ये रिकॉर्ड होगा। तो क्या होगा फर्स्ट का, इट विल बी रिकॉर्डेड इन क्रेडिट साइड ऑफ करेंट अकाउंट, क्रेडिट साइड करेंट अकाउंट के बीओपी में, बीओपी के करेंट अकाउंट के क्रेडिट साइड में ये रिकॉर्ड होगा, ठीक है। बिकॉज इट डजंट अफेक्ट दी असेट ऑफ दी एनी कंट्री, असेट और लाइबिलिटी पे क्या ये अफेक्ट नहीं कर रहा है, इसलिए हम लोग इसको क्या करेंगे, करेंट अकाउंट में रिकॉर्ड करेंगे। सेकेंड है आपका इम्पोर्ट ऑफ दी मोबाइल फोन्स, हम लोग मोबाइल फोन्स को क्या कर रहे हैं, इम्पोर्ट कर रहे हैं, कहाँ से कर रहे हैं, चाइना से कर रहे हैं, ठीक है, चाइना से कर रहे हैं। तो ये क्या हो रहा है कि हम लोग का इम्पोर्ट कर रहे हैं तो हमें पेमेंट करना पड़ेगा, तो ये क्या हो गया, एकदम है सिंपल है कि डेबिट साइड में हो जाएगा, क्योंकि हमें पेमेंट करना है, पेमेंट करना है तो आउटफ्लो हो रहा है फॉरेन करेंसी का, और ये किस साइड रिकॉर्ड होगा, ये हम लोग जो भी आपको याद होगा हम लोगों ने पढ़ा था इम्पोर्ट ऑफ द गुड्स, एक्सपोर्ट ऑफ द गुड्स, इम्पोर्ट ऑफ द सर्विसेज, एक्सपोर्ट ऑफ द सर्विसेज, ये सारा क्या होता है, करेंट अकाउंट में रिकॉर्ड होता है, ठीक है। तो ये किस साइड रिकॉर्ड होगा, ये इट विल बी रिकॉर्डेड इन डेबिट साइड ऑफ करेंट अकाउंट ऑफ बीओपी, ठीक है, बीओपी के डेबिट साइड में क्या होगा, करंट अकाउंट के डेबिट साइड में ये रिकॉर्ड होगा, ठीक है। तो ये दोनों क्या हो गया आपका, ये 3 मार्क्स का क्वेश्चन था, आपको यही लिखना है, इसका रीजन यही कि अफेक्ट ये क्या है कि अफेक्ट क्या नहीं, असेट को अफेक्ट किसी भी कंट्री के असेट को, ये कौन, इंडिया के असेट को ये अफेक्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। तो इसका ये आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग मूव करते हैं, वो क्वेश्चन भी 2 पार्ट में ही है, 24 क्वेश्चन में, और में ऑप्शन दिया है कि आप या तो ये दोनों क्वेश्चन कर सकते हो या तो जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ। उसमें कह रहा है कि डिस्टिंग्विश बिटवीन द ऑटोनॉमस एंड द अकोमोडेटिंग ट्रांजेक्शंस ऑफ द बीओपी अकाउंट, ठीक है, जो भी ऑटोनॉमस और अकोमोडेटिंग ट्रांजेक्शन है बीओपी अकाउंट के, उनको डिफ्रेंशिएट करना है। फिर कह रहा है डिस्टिंग्विश बिटवीन द डेप्रिसिएशन ऑफ ए कंट्री, सॉरी करेंसी, डेप्रिसिएशन ऑफ द करेंसी एंड द डीवैल्यूएशन ऑफ द करेंसी, इन दोनों के बीच में आपको डिफरेंशिएट करना है। तो दोनों में ही आपको क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है। तो पहला है आपका ए इज ऑटोनॉमस आइटम, ऑटोनॉमस आइटम, नेक्स्ट वन इज एकोमोडेटिंग आइटम, ठीक है। फिर कह रहा है कि ये क्या होते हैं, ये जो ट्रांजेक्शन्स होते हैं वो क्या होते हैं, इंडिपेंडेंट होते हैं बीओपी अकाउंट पे, बट एकोमोडेटिंग आइटम्स क्या होते हैं, वो डिपेंडेंट होते हैं बीओपी अकाउंट पे। अब ये जो है करंट अकाउंट क्या है, करंट अकाउंट दोनों साइड में रिकॉर्ड होता है, मतलब इसको करंट अकाउंट में जो भी ऑटोनॉमस आइटम होते हैं वो करंट अकाउंट एंड कैपिटल अकाउंट दोनों में ही क्या होता है, रिकॉर्ड होता है। एकोमोडेटिंग आइटम्स क्या होता है, ओनली कैपिटल अकाउंट में रिकॉर्ड होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है कि दिस दीज आर ऑल्सो नोन एज अबव द लाइन ट्रांजेक्शंस, इनको हम लोग क्या कहते हैं, अबव द लाइन ट्रांजेक्शन कहते हैं, अबव द लाइन ट्रांजेक्शन, और इनको क्या कहते हैं, बिलो द लाइन ट्रांजेक्शन, जो भी ट्रांजेक्शन कर रहे हैं हम लोग जब एंट्री करते हैं तो जितने भी अबव, हमेशा जो भी ऑटोनॉमस आइटम्स होते हैं उनको हम लोग एक लाइन से डिफ्रेंशिएट करते हैं, ऑटोनॉमस और एकोमोडेटिंग को, सारे आइटम्स हम लोग अबव वो लाइन के ऊपर लिखते हैं वो सारे ऑटोनॉमस होते हैं, और लाइन के जो भी नीचे लिखते हैं वो क्या होते हैं, बिलो द लाइन
transactions. Next step, these are undertaken by the both government and the private sector. ये क्या होता है? ये देखिए जो autonomous items होते हैं ना, ये profit making होते हैं. क्योंकि कोई भी कंट्री में क्या है, प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट सेक्टर दोनों होते हैं, तो प्रॉफिट करने के लिए वो लोग क्या करते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करते हैं. तो ये जो ट्रांजेक्शन होते हैं वो गवर्नमेंट एंड प्राइवेट सेक्टर दोनों करते हैं. और जो भी एकोमोडेटिंग आइटम्स को हम लोग लेते हैं, ये कोई भी प्रॉफिट मोटिव के लिए नहीं होते हैं. ये बेसिकली गवर्नमेंट इसलिए करती है कि अगर जो कैपिटल और करेंट अकाउंट का डिफरेंशिएशन हो जाता है, उसको इक्वल करने के लिए, इनफ्लो और आउटफ्लो में डिफरेंस आ रहा है, उसको इक्वल करने के लिए गवर्नमेंट क्या करती है, फंड को बोरो करती है, मनी को बोरो करती है और उसको बैलेंस करती है. तो जो मनी को बोरो कर रही है वो सारे अकोमोडेटिंग आइटम में आते हैं. ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे देखिए कैपिटल अकाउंट ले रहा है, क्योंकि ये असेट और लाइबिलिटीज को क्या कर रहा है, गवर्नमेंट के अफेक्ट कर रहा है. ठीक है, तो ये क्या हो गया, प्राइवेट सेक्टर के, सॉरी इट इज ओनली डन बाय द गवर्नमेंट. अब जैसे आपका 24 क्वेश्चन दो पार्ट में है, ए और बी, तो ऑटोमेटिकली वो 3-3 में हो जाएगा. तो अगर डिफरेंस क्या है, 3 मार्क्स का क्वेश्चन है, तो जितना मार्क्स का क्वेश्चन है उतना डिफरेंस लिखना है. ठीक है, ये हो गया आपका ऑटोनॉमस एंड द अकोमोडेटिंग आइटम. ठीक है, अब इसके 24 का ये ए था. नेक्स्ट है 24 बी. बी में क्या कह रहा है कि डेप्रिसिएशन और दी डिवैल्यूएशन में आपको डिफरेंस बताना है. ये कितनी टाइम मैंने लास्ट क्लास में आप लोग बता दिया है, डेप्रिसिएशन और डिवैल्यूएशन क्या होता है, कि दोनों में ही फॉल होता है डोमेस्टिक करेंसी इन टर्म्स ऑफ दी फॉरेन करेंसी, बट जो रेट डिटरमाइन होता है, डिटरमिंड होता है इन डेप्रिसिएशन, वो फ्लेक्सिबल से होता है, और डिवैल्यूएशन में क्या होता है, वो फिक्स एक्सचेंज रेट सिस्टम से होता है. ठीक है, जैसे अगर बात करते हैं कि $1 अगर 70 है, $1 अगर 80 हो रहा है, ठीक है, तो हम बात इसमें दोनों में करेंगे कि हाँ ये डिवैल्यूएशन भी है और ये डेप्रिसिएशन भी है. बट अगर ये $1.70 था, $1.80 हो रहा है, एंड इट इज डन बाय द मार्केट फोर्सेस, ये मार्केट फोर्सेस के थ्रू ये डिटरमिंड हुआ है कि हाँ $1.70 था, $1.80 हो रहा है, तो ये क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका डेप्रिसिएशन. वहीं जब हम लोग बात करते हैं डिवैल्यूएशन की, तो वो किससे होता है, वो गवर्नमेंट, जो फिक्स एक्सचेंज रेट सिस्टम में आपने पढ़ा है, गोल्ड स्टैंडर्ड, ब्रेटन वुड सिस्टम, जिसमें IMF का इंटरफेरेंस होता है 1944 के बाद से. तो ये सारे क्या आपके डेप्रिसिएशन और डिवैल्यूएशन में बेसिक डिफरेंस है, कि वो फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम के थ्रू होता है, वो फिक्स एक्सचेंज रेट सिस्टम के थ्रू होता है. ठीक है, ये हो गया. अब हम लोग बात करते हैं, इसमें ये सारे सेट वन के क्वेश्चन थे, बट कुछ कुछ क्वेश्चन क्या होते हैं सेट टू सेट थ्री में, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं, ऑलमोस्ट 4-5 या 3-4 अराउंड क्वेश्चन क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं सेट वन से और सेट थ्री से. तो उन सारे क्वेश्चन को भी हम लोग डिस्कस करते हैं. तो पहला कह रहा है, इसमें है क्वेश्चन नंबर 18 इज ऑफ 3 मार्क्स, 3 मार्क्स के हैं. कह रहा है डिस्क्राइब द एडजस्टमेंट दैट मे टेक्स प्लेस इन एन इकोनॉमी व्हेन एक्सेंट एडी इज ग्रेटर देन एक्सेंट एएफ. मैनी टाइम्स वी हैव डिस्कस दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन, कि जब भी एक्सेंट की बात हो रही, तो आपको बस ये समझना है कि ये प्लान्ड है. हम लोग हमेशा इकोनॉमी में एक्चुअल की बात नहीं करते हैं कि एक्चुअल में हुआ कितना, हम हमेशा प्लान्ड की बात करते हैं कि इतनी प्लानिंग हो ही रही होगी, उसके अकॉर्डिंग ही हम डिमांड और सप्लाई को देखते हैं. तो कह रहा है कि एडजस्टमेंट मैकेनिज्म बताना है, जब आपका एक्सेंट एग्रीगेट डिमांड, एग्रीगेट डिमांड इज ग्रेटर देन एग्रीगेट सप्लाई. ठीक है, कह रहा है कि जब एक्सेंट प्लांट एडी क्या है, वो ज्यादा है प्लांट एएस से, तो ये सिचुएशन आपकी क्या हो गई, एडी इज ग्रेटर देन एएस. इस एक्सेंट का मतलब होता है आपका प्लांट,
हम लोग कभी भी एक्चुअल की बात नहीं करते हैं, हमेशा ही हम लोग प्लान्ड की बात करते हैं, ठीक है। अब ये सिचुएशन आपकी क्या हो गई, जहाँ पे एडी एग्रीगेट डिमांड क्या हो रहा है, एग्रीगेट सप्लाई से ज़्यादा हो रहा है। अब डिमांड ज़्यादा हो रहा है, ये 100 times पढ़ चुके हैं कि डिमांड मोर हो जा रही है सप्लाई से। जब डिमांड ज़्यादा हो जा रही है सप्लाई से, इन दैट केस क्या होगा कि जो भी गुड्स हैं वो क्या होंगे, मोर कंज्यूम्ड बाई दी कंज्यूमर्स। कंज्यूमर क्या करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा गुड्स का कंजप्शन करेंगे। जो भी स्टॉक है, गुड्स का स्टॉक है, वो क्या हो जाएगा, इट विल बी रिड्यूस्ड। इकोनॉमी में क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, बिकॉज डिमांड क्या हो गई, वो बहुत ज़्यादा हो गई। अब इसका करेक्शन हम कैसे कर सकते हैं, इसका करेक्शन करने के लिए द प्रोड्यूसर क्या होगा, वो प्रोड्यूसर इनकरेज होगा कि वो क्या करे, मोर एंड मोर गुड्स को वो क्या करे, प्रोड्यूस करे, ठीक। और मोर एंड मोर गुड्स अगर प्रोड्यूस होंगे तो देन आउटपुट इंक्रीज होने का मतलब है, हाँ, अगर आउटपुट इंक्रीज कर रहा है तो कोई तो होगा कि जो गुड्स को प्रोड्यूस करेगा, सो दैट एम्प्लॉयमेंट लेवल विल ऑल्सो इंक्रीजेस, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट लेवल भी क्या हो जाएगा, वो इंक्रीज हो जाएगा इन दैट केस। यही है इसका एडजस्टमेंट मैकेनिज्म, राइट। तो आपको इस क्वेश्चन में यही सारा लिख देना है कि इसकी मीनिंग क्या होती है, इसका इम्प्लीकेशन इकोनॉमी में क्या होगा, और इसको हम कैसे करेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए सेम क्वेश्चन है, इसमें कुछ डिफरेंस नहीं है। कह रहा है कि एक्सप्लेन यूजिंग अ न्यूमेरिकल एग्जांपल हाउ अ रिडक्शन इन द रिजर्व डिपॉजिट रेशियो अफेक्ट द क्रेडिट क्रिएशन ऑफ द बैंकिंग सिस्टम। अभी लास्ट क्वेश्चन हम लोगों ने पढ़ा था कि जब रिजर्व रेशियो को इंक्रीज करेंगे तो क्रेडिट क्रिएशन पे इंपैक्ट क्या होगा। यहाँ पे कह रहा है कि जब हम लोग रिजर्व रेशियो को रिड्यूस कर देंगे, देखिए मैंने बताया था कि इनवर्स रिलेशन होता है दोनों के बीच में, अगर इंक्रीज हो रहा है रिजर्व रेशियो तो क्रेडिट क्रिएशन कम होगा, ठीक है। जैसे 20 से 50 कर दिया था तो 20 में 5 times हो रहा था क्रेडिट क्रिएशन और 50 में 2 times होने लगा था। अब बात आ रही है कि अगर हम लोग इसको रिड्यूस कर देते हैं, रिड्यूस करने के लिए आप एग्जांपल एक 1000 का ले लो, 1000 का इनिशियल डिपॉजिट है, ठीक है, और ये LRR रिजर्व रेशियो कितना है, वो 50% है। जस्ट ऑपोजिट उसका एग्जांपल ले लीजिए, इट इज अप टू यू। अब ये 50% है तो 1000 इंटू 50% ये कितना हो गया आपका, ये हो गया आपका 1000 2 times, सो आपका हो गया ये क्रेडिट क्रिएशन 2000 हो रहा है जब 50% रिजर्व रेशियो है। वही अगर रिजर्व रेशियो आपका 20% हो जा रहा है तो 1000 इंटू 1/20% तो 1000 इंटू ये कितना हो गया, 2 5 10 5 times तो 5 times। तो आप ये लिख सकते हो कि जब रिजर्व रेशियो क्या होगा, वो रिड्यूस होगा, रिड्यूस फ्रॉम द 50% टू 20%, इन दैट केस क्रेडिट क्रिएशन विल बी मोर। जब इंक्रीज करेगा रिजर्व रेशियो तो क्रेडिट क्रिएशन क्या हो जाएगा, वो कम हो जाएगा, ठीक है। ये इसका बेसिक डिफरेंस है, यही आपको एक एग्जाम्पल की हेल्प से एक्सप्लेन कर देना है। ओके, फिर इसके बाद इसमें क्या है, इसको चैप्टर में कुछ ज्यादा नहीं है। क्वेश्चन है आपका, यस, अब क्वेश्चन कह रहा है कि डिफाइन नेट एक्सपोर्ट एंड हाउ इज इट डिफरेंट फ्रॉम द NFI। सेम क्वेश्चन है कि नेट एक्सपोर्ट क्या होता है, नेट एक्सपोर्ट इज दी इट इज द डिफरेंस बिटवीन द वैल्यू ऑफ द एक्सपोर्ट एंड दी ऑफ द कंट्री एंड द वैल्यू ऑफ द एंड द इम्पोर्ट ऑफ द कंट्री, कि इसके बीच का डिफरेंस होता है और ये NFI से कैसे डिफरेंट है। तो हम लोग सेम क्वेश्चन हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है कि ये कैसे डिफरेंट है। ये ऐसे डिफरेंट है कि जब हम लोग बात करते हैं किसकी, नेट एक्सपोर्ट की बात करते हैं, तो हम लोग विद इन द कंट्री की बात करें कि हमने कितना एक्सपोर्ट किया, कितना इम्पोर्ट किया, हमको कितना प्रॉफिट हुआ। जब हम लोग नेट फैक्टर इनकम फ्रॉम अब्रॉड की बात कर रहे हैं, जब हम लोग फ्रॉम अब्रॉड की बात करते हैं, दैट मीन्स इन दैट केस वी आर टॉकिंग विद द हेल्प ऑफ द एंड वी आर टॉकिंग अबाउट द इनकम विच इज ऑल्सो रिसीव्ड फ्रॉम अब्रॉड एंड द फैक्टर इनकम विच इज पेड टू अब्रॉड। So, NFIA क्या होता है आपका, नेट फैक्टर इनकम
फ्रॉम अब्रॉड इट इज इक्वल टू द फैक्टर इनकम रिसीव्ड फ्रॉम अब्रॉड माइनस फैक्टर इनकम पेड टू अब्रॉड. जो भी फैक्टर इनकम हम रिसीव्ड कर रहे हैं और जो भी फैक्टर इनकम हम पेड कर रहे हैं उनका ही ये क्या होता है डिफरेंस होता है. ठीक है. सो इट्स ऑल अबाउट योर टुडेज क्लास. वी विल कंटिन्यू टू सॉल्व डिफरेंट एग्जामिनेशन पेपर एंड दिस पेपर ऑल्सो इन द नेक्स्ट क्लास ऑल्सो. ओके थैंक यू.